अस्सलामुअलैकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हो भाईजान? ठीक हो? खैरियत से हो? तबीयत से ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह। आज जो है ना कुर्बानी के बकरे दिखा रहा हूँ। जो भाई लेना चाह रहे हैं रब्ता कर सकता है सतार गोड फार्म से 0344720646 पे रब्ता करना। ये पहले नंबर पे आ रहा है माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। गुलाबी बकरा सतार गोड फार्म से मिलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। व्हाट्सअप नंबर है मेरा 0344720646 पे रब्ता करना। 2 दांत का बकरा है, व्हाट्सअप पे रब्ता कर सकते हो। इसके अलावा ये बकरा खड़ा हुआ है गुलाबी राजनपुरी मुंडा बगैर सिंग वाला। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है अल्हम्दुलिल्लाह। खूबसूरत बकरा है। ये 4 बकरे हैं गुलाबी। ये है आंडू बकरे। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकते हैं। झालर वाले बकरे हैं, खूबसूरत प्यारे बकरे हैं। व्हाट्सअप नंबर मैंने दिया हुआ है, जिस भाई को लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है। सतार गोड फार्म से गुलशन बीमार हसनाबाद चौक कराची में खड़े हुए पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह। खूबसूरत बकरे हैं। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता। ये खड़ा हुआ है मक्खी चीना बकरा अल्हम्दुलिल्लाह। खूबसूरत प्यारा बकरा है मक्खी चीना। 2 दांत का खसी बकरा। झालर नकोड़ इसकी देख सकते हो आप, पाँव खुर लंबे प्यारा बकरा है। इसके अलावा ये अबला खड़ा हुआ है, ये भी खसी है, 2 दांत का है। ये भी खूबसूरत बकरा है। इसके अलावा और भी दिखाएंगे, वो भी देखें। ये बकरा है, ये भी 2 दांत का है, आंडू बकरा है अल्हम्दुलिल्लाह। ये बनेगा 40,000 का। 2 दांत का आंडू बकरा। ये खड़ा हुआ है बड़ा बकरा है, ये भी 2 दांत का है, नुकरा। ये बनेगा 70,000 का। इसका 30 किलो गोश्त है अल्हम्दुलिल्लाह। खूबसूरत बकरा है, 2 दांत का है। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है। ये 8 बड़े बकरे खड़े हुए हैं माशाल्लाह। खूबसूरत नुकरे राजनपुर पंजाब के बकरे हैं। अच्छे से अच्छे माल मिलेंगे और इसके अलावा और भी माल मिलेगा खूबसूरत। ये अबलग बकरा खड़ा हुआ है, ये मिलेगा आपको 50,000 का, 2 दांत का। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है सतार गोड फार्म से। ये अबलग बकरा ये बनेगा 35,000 का। ये भी 2 दांत का है, अबलग प्यारा बकरा है। इसकी 45,000 डिमांड कर लो अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अलावा ये खड़ा हुआ है, ये मक्खा चीना। ये 40,000 का बनेगा, मक्खा चीना बकरा है। खूबसूरत प्यारा कलर है। और इसके अलावा ये खड़े कानों में खड़ा हुआ है, ये 45,000 का फाइनल बनेगा। 2 दांत का खस्सी बकरा प्यारा बकरा है, भरा हुआ है। इसका गोश्त देख सकते हो आप माशाल्लाह। खूबसूरत ही बकरा है। ये है गुलशन बीमार हसनाबाद चौक कराची सतार गोड फार्म से मिलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। इससे अलावा ये खड़ी हुई है बकरी कमूरी। ये बनेगी 35,000 की। 1 लीटर सुबह दूध देती है, 1 लीटर शाम में, गारंटी के साथ। वो अबला की भलैया। ये है बकरी माशाल्लाह। बाकी बकरे भी हैं, वो उधर खड़े हुए हैं साइड पे। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकते हैं सतार गोड फार्म। इधर भी बांधे हुए हैं अल्हम्दुलिल्लाह। ये भी खसी है, 2 दांत का अबलग बकरा। ये बनेगा 45,000 का। ये भी अबला के 2 दांत। इसके अलावा ये बकरा शेरा कलर में खड़ा हुआ है और ये भी है अबलग प्यारा बकरा है, 2 दांत का। ये 2 गुलाबी खड़े हुए हैं, ये दोनों बनेंगे 80,000 के, 2 दांत के। ये 2 भेड़े हैं, ये दोनों बनेंगे 35,000 के दोनों। इसके अलावा ये ब्लैक खड़ा हुआ है, ये 45,000 का बनेगा, 2 दांत का बकरा है। ये भी बकरा है 2 दांत का। और 2 ये मुंदरे हैं खारे। ये टेडी टापरा खड़ा हुआ है, इसकी नकोड़ फेस देख सकते हो, तोते फेस है अल्हम्दुलिल्लाह। प्यारा बकरा है। ये तकरीबन 5 महीने का बकरा है अल्हम्दुलिल्लाह। खूबसूरत। ये बनेगा 35,000 का। जो भाई लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है सतार गोड फार्म से मिलेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। इसके अलावा और भी दाने दिखाऊंगा, अच्छा से अच्छा माल मिलेगा, प्यारे बकरे हैं। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, सतार गोड फार्म से मिलेंगे। जो भी लेना चाह रहा है रब्ता कर सकता है सतार गोड फार्म से। गुलशन बीमार हसनाबाद चौक कराची।